So I welcome all the students. So we'll be just waiting for 40-50 seconds before all the participants join in. So we have a very special webinar today, and already 54 students have already joined in. So we are waiting for another 120 students or 130 students. Already 78 students have joined in. So we'll just wait for another 30 seconds, and then I'll just brief you regarding today's webinar. So we have arranged a very special guest today for you, Madam Mandeep Kaur Sidhu. You must have seen her on social media also. She's very active and live on many social media channels and news forums. So we have around 78 students now. So I suppose the first lecture would be over. All the students would be joining on this new webinar ID within the next 1 minute. Yes, many of the third semester students have already joined in. And now I suppose first semester lecture is also over. So they would also be joining now. BTech students are already there. So we have around 87 participants now. So we'll start at around 150 participants, because that is the cutoff that we have decided. Around 150 students would be attending today's webinar. So I have been getting many messages from students, they were overwhelmed by the guest speakers that we arranged for them. We have been very lucky to get hold of Mandeep ma'am today. And I suppose all the students would be getting all the required tips and tricks, and the ma'am will be sharing her experience also. So now we have around 97 participants, 98. So we are waiting for another 50. Then we can start off with this session. So the topic for today's webinar is how to prepare for corporates. And our guest speaker today would be Mandeep Kaur Sidhu, CEO of Simba Quartz. So I will just wait for another 20-30 seconds before we have now 110 participants. So another 40 students would be joining in. And I have got many messages of students regarding today's webinar also. I must tell that all the students are very excited for today's webinar. I think all must have seen Mandeep ma'am on many social media accounts and news forums. So if you open any of the Facebook channel of any of the big news or news agencies, so we are privileged to watch ma'am on many of the those channels. And we have been following her from last many years. Like, she is doing a wonderful job as far as social work is concerned, and as far as her IT company is concerned. So she is a very famous personality, and that's why I think the students were very excited for today's webinar. And now we have around 118 participants. So it's already 11:03. So I suppose we'll be starting in just 20 more seconds. Then meantime, all the students can join in. Okay, so I have been lucky to follow the growth journey of Mandeep, and I must say her that growth graph has been going up exponentially from last many years. She is regularly called up by many renowned institutions and organizations for guest lectures in India as well as in USA, and in many of the renowned IITs, IIMs, she has been delivering guest lectures, and she also happens to be a TEDx speaker. So she is a kind of a live example in front of our students that
if you do the hard work and if you stay focused, nothing is impossible. And they can also achieve heights if you want to open up your startup, if you want to open up your business, or if you want to do a job in any of the corporate setting or business setting. So you can achieve heights if you stay focused towards your goal. Thank you, Mandeep, for speaking. Thank you, Mandeep, for accepting our invitation to brief our students on this very relevant topic. And now I request my colleague, Harman, to formally introduce Mandeep to the audience. Good morning, everyone. Welcome, Mandeep, ma'am. To all the attendees, let me introduce Ms. Sidhu. She is an entrepreneur, TEDx speaker, motivational speaker, strategist, philanthropy advisor. Mandeep Kaur Sidhu is a founder and CEO of a series of ventures, mainly Simba Quartz, an IT consulting company, which is located in village Tangra. It's a rural area in Punjab. Mandeep is an MBA graduate and a university topper. There are nearly 50 employees who are working along with her, and many of them are from reputed institutions like NITs, IITs, IIMs. Mandeep has appeared as a speaker twice at TEDx, at many corporates, IITs, IIMs, and many other elite institutions, delivering talks on the topics of entrepreneurship, digital marketing, and philanthropy. Her articles are also covered in Corporate Social Directory by SACHAM. She has also successfully organized 500 plus social campaigns under the mission of 50,000 Shoe to Give, food sharing, etc. Her venture has been awarded as the upcoming startup of the year 2016 by SACHAM India, and she has received an alumni award for social entrepreneurship in 2019. Mandeep has been recognized at various stages more than 300 times, and more than 1 million people follow her work altogether on social media. We welcome you, ma'am. Thank you. Thank you so much. Should I start? Sure, ma'am. So thank you so much. Thank you all the students. And first of all, I would like to acknowledge the presence of Kamal Gurleen sir. He's my teacher and he was my university mate. We started off with LPU. We were the founder batches in the university when I started my graduation and he started his post-graduation. And I'm honored to be here today. So I'm feeling like that, what a teacher's presence, and then I'm also giving a lecture over here in front of my own teacher. So thank you so much. So teachers like him has brought us to this level. It's not only the hard work of a student every time, it's the hard work of lots of teachers, who are serious teachers and work for the good of the students. So not only him, but many teachers helped me to reach here where I am today. मैं बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई को respect देने वाला और बड़ा serious student थी जब मैं university में थी, and in every semester it was my dream to be the first topper every time. Top करना बहुत easy है, but हमेशा top पे रहना बहुत tough है. So it took me 5 years to be a topper. But still, वही बात कि we don't need to be topper only in our studies, but everywhere, wherever we go, हर field में ही हमें अच्छा होना बहुत जरूरी है. आज जो जमाना है वो all rounders का है. So I hope कि सारे ही students को मेरी story थोड़ी सी motivational लगे. हालांकि हमारा topic different है, but still I'll take first 2-3 minutes to tell more about myself. मैं एक छोटे से गांव में रहती हूँ, टांगरा में, अमृतसर डिस्ट्रिक्ट में. अदरवाइज आई एम सेटल्ड इन ओरेगन. आई लिव इन यूएस फ्रॉम लास्ट 11 इयर्स. माय हस्बैंड स्टेज देयर, सो आई हैव माय फर्स्ट होम इन यूएस. दो आई हैव ऑल द ऑप्शंस टू वर्क इन यूएस राइट नाउ, बट स्टिल मैंने अपने गाँव को चुना है बिकॉज आई बिलीव इन स्पेंडिंग अ सिंपल लाइफ. बट येस, वी कैन गिव अ लॉट बैक टू आर ओन विलेजेस, आर ओन रूरल प्लेसेज, एंड ब्रिंग मोर मंदीप कौर सिद्धूज फ्रॉम द विलेज. सो
सो अपने गांव में कंपनी शुरू करने का मेरा एक जो सबसे बड़ा मकसद है वो यही है कि आई वॉन्ट टू सी मोर पीपल लाइक मी एंड इवन बेटर यू नो स्टूडेंट्स लाइक मी कि जो जिंदगी में कुछ कर सकते हैं. अपनी तारीफ वाली बात नहीं है बट ये जरूर है कि बहुत कुछ है जो हम पैसे के बिना अचीव कर सकते हैं. हम एनी लेवल ऑफ मनी जो है वो पैसे के बिना भी अचीव कर सकते हैं. इट्स नॉट नेसेसरी कि आपके पास फंड्स हो तो तभी आप जिंदगी में कुछ कर सकते हैं. बट यस, जो हमारा गुण है चाहे आप म्यूजिक में हैं, चाहे स्पोर्ट्स में हैं, चाहे स्टडीज में हैं, देयर वी नीड टू बी नंबर वन. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट यू शुड गो फॉर इंजीनियरिंग और फॉर MBA और फॉर इंग्लिश ऑनर्स और फॉर पंजाबी ऑनर्स, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू स्टे एट द टॉप. वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उस फील्ड के जो है माहिर हों, वो बहुत जरूरी है. सो आई वॉज वन अमंग दो स्टूडेंट्स. जब मैं अपनी MBA में थी तो इट वॉज वेरी टफ फॉर माई पेरेंट्स टू अरेंज द यू नो फीस ऑल्सो. बट येस, विद ऑल देयर हार्ड वर्क यू नो आई हैव बीन एबल टू पे माई फी एंड देन डू माई डिग्री. बट एक जो मेरी यादगार चीज है मेरी यूनिवर्सिटी की कि मैंने पूरी डिग्री भी कर ली, मैंने टॉप भी कर लिया, बट आई वॉज द लास्ट स्टूडेंट टू कम्प्लीट माई फी इन द यूनिवर्सिटी. जब मेरा रिजल्ट भी आ गया मैंने उसके बाद अपनी फीस दी. सो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि फ्रॉम वेयर आई स्टार्टेड एंड टूडे आई हैव अ कंपनी विद अराउंड 3 crores ऑफ टर्न ओवर एंड आई हैव 50 employees अलॉन्ग विद मी एंड टिल नाउ आई हैव टेकन 0 loan फ्रॉम एनी बैंक. सो दिस इज माई अचीवमेंट. सो अपनी छोटे से गांव में आई हैव बीन टू अप टू टेडेक्स. टेडेक्स के ऊपर मुझे लगता नहीं कोई प्लेटफॉर्म है और इंडिया में IIT IIM से ऊपर मुझे लगता नहीं कोई कॉलेज है. सो आई हैव बीन एवरीवेयर जस्ट फ्रॉम माय विलेज. सो हमें बाहर जाने की जरूरत नहीं है कि हम US जाएं, कनाडा जाएं, ऑस्ट्रेलिया जाएं तभी हम ले सक कुछ कर सकते हैं लाइफ में, या फिर हम सिटीज में जाएं तभी हम कुछ कर सकते हैं. एंड वी डोंट नीड टू ट्रैवल सो मच. अगर आपने पूरा यू नो जज्बा है तो यू कैन डू एवरीथिंग सिटिंग अलोंग विद योर पेरेंट्स इन योर ओन होम. सो मेरा घर और मेरी कंपनी बिल्कुल साथ साथ ही हैं. सो इट्स अ वंडरफुल फीलिंग कि मैं अपने पेरेंट्स के साथ जिन्होंने मुझे जन्म दिया है उनकी मैं पूरी इस उम्र में उनके साथ भी रह पा रही हूँ. आई कैन डू एवरीथिंग फॉर देम, लिविंग अ यू नो वेरी हैप्पी लाइफ और साथ साथ अपना जो काम करने का सपना है और लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने का सपना है या फिर सोशल एक्टिविटीज की फॉर्म में दूसरों की हेल्प करने का सपना है, वो सारे सपने हम यहाँ पे बैठ के पूरे कर सकते हैं. सो जरूरत क्या है, वही से हम स्टार्ट करते हैं कि हमारे जज्बे की. वी नीड टू बी वेरी सीरियस अबाउट लाइफ. आप इंजॉय करें अपनी जिंदगी को बट यस आप अपने काम को भी बहुत ज्यादा जो है प्यार करें. सो कहीं ना कहीं मैंने बहुत चीजें मिस की हैं अपनी लाइफ में बट यस उन चीजों को मिस करने का मुझे आज कोई दुख नहीं है. कोई मुझे फील नहीं होता कि मैंने अपने कॉलेज टाइम में ये नहीं किया या मैंने इस एज में ये नहीं किया. आज जब मेरे पास हर चीज आई कैन अफोर्ड एवरीथिंग एंड आई कैन लिव माई लाइफ द वे आई वॉन्ट, तो मेरे लिए जो पिछली सारी चीजें हैं वो कोई मायने नहीं रखती. आई पर्सनली फील कि हाँ लाइफ हैज गिवन मी एवरीथिंग. एक सेटिस्फाइड सोल होना बहुत जरूरी है. सो आई एम अ काइंड ऑफ पर्सन कि जिसको आगे कुछ लगता नहीं है कि इसके आगे जिंदगी में चाहिए क्या, राइट. सो आज हम बात करेंगे, मैं अपने एक्सपीरियंस से या अपने पूरे यू नो अपना जो भी मेरी कंपनी के हिसाब से या एज अ स्टूडेंट मेरी कैसी लाइफ थी, जॉब पे कैसी लाइफ थी, सो उस हिसाब से आई विल शेयर अ फ्यू ऑफ माय ओन पॉइंट्स विद यू. हम डायरेक्टली टॉपिक पे आते हैं कि हाउ टू प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर द कॉर्पोरेट. सो इट्स मोर अबाउट कि आप जब जॉब पे जा रहे हैं तो आपका माइंड सेटअप या आप कैसे प्रिपेयर होने चाहिए. नॉर्मली आई गिव माई लेक्चर्स ऑन एंटरप्रेन्योरशिप, on new businesses, on startups, and this is I think for a rare time I am giving a lecture on ki aap agar kisi company ko ya corporates mein ja rahe hain so how to prepare yourself, and I feel this is very important in this kind of scenario. So mujhe lagta hai ki mere company mein ab tak 100 you know bande aa ja chuke honge and currently 50 people are reporting to me.
सो आई कैन शेयर सम गुड पॉइंट्स कि जो आपके आगे काम आ सकें. सो फर्स्ट थिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जब आप कॉर्पोरेट में जा रहे हैं या आप आगे जॉब करने वाले हैं, आप जॉब देख रहे हैं या आपने जॉब ज्वाइन कर लिया है, सो इन दैट सिनेरियो जब आप अपने लास्ट यू नो ईयर में हैं, सो व्हाट थिंग्स वी शुड कीप इन माइंड. फर्स्ट थिंग व्हाट इज रिक्वायर्ड इज यू शुड हैव वेरी हाई एथिक्स एंड वैल्यूज. बहुत चीजें हम मिस कर देते हैं, हम सीधा रिज्यूमे पे आ जाते हैं, हम सीधा स्किल्स पे आ जाते हैं और बहुत सारी चीजों पे आ जाते हैं कि जो टेक्निकल हैं, जो अट्रैक्टिव हैं. बट यस, एक अच्छा यू नो एक लेवल पे जाने के लिए सक्सेस का एक सीधा साधा मंत्रा है कि आप इंसान बड़े अच्छे होने चाहिए. सो यू शुड हैव वेरी हाई एथिक्स, वेरी हाई वैल्यूज. आप मेरी कंपनी में दिस इज अ वेरी नॉर्मल सिनेरियो कि मेरा कोई लाखों का नुकसान हो जाए, मैं उसको कुछ नहीं कहती. बट जब मैं किसी का झूठ पकड़ लूं, राइट, या किसी को यू नो इनफीरियर दिखाता देख लूं, तो आई डोंट टेक इवन अ डे टू फायर दैट एम्प्लॉय. सो कंपनीज जो है वो बर्दाश्त कर लेंगी अगर आप उनका कोई मॉनिटरी लॉस कर देते हैं. बट बिकॉज ऑफ योर पुअर एथिक्स या वैल्यूज आप अगर उनकी रेपुटेशन लो कर देते हैं, तो आई थिंक यू नो दैट इज नॉट हेल्दी. सो टू आप बिल्कुल फ्रेशर होंगे, आप अभी कंपनीज अभी आपने ज्वाइन करनी है या वैसा माइंड सेटअप बना रहे हैं, सो बहुत सारी चीजें अगर आपको लगता है कि कई बार आपसे झूठ बोला जाता है या कभी आपको लगता है कि आप किसी की डिसरिस्पेक्ट कर देते हो या मिसकंडक्ट हो जाता है, सो ये चीजें हमें इम्प्रूव करनी पड़ेंगी कि फर्स्ट यू शुड बी अ पर्सन ऑफ वेरी हाई एथिक्स एंड वेरी हाई वैल्यू. आप फाइनेंशियल या कंपनी का कोई ऐसा नुकसान कर दे जो कि मॉनिटरी फॉर्म में है, वो आपका माफ हो सकता है, बट अगर आपके एथिक्स नहीं ठीक तो वो आपके माफ नहीं होंगे. सो स्टार्ट प्रैक्टिसिंग ट्रूथफुलनेस कि आप सच बोलें. यू शुड बी रिस्पेक्टिंग एवरीबडी. हमारी कंपनी में एक बड़ा रिसेंट केस हुआ है वेयर आई सॉ वन ऑफ अ एम्प्लॉई, ही वॉज फ्रॉम अ वेरी रिप्यूटेड कॉलेज एंड ही वॉज नॉट हैविंग द you know respect for the lower staff, so I just simply fired him. So ye bahut important cheeze hain ki chahe aap jitne marzi acche college se hain, jitne marzi aapke acche number hain, jitni marzi aap sale kar rahe hain, but it's very important to have you know ethical traits in you to do a job, to you know to make a healthy culture in a company. So aap disciplined hona bahut zaruri hai. Being on time, lectures पे चल जाता है, but when you are going for a corporate client जो है वो आपका 10 minute late पे भी बहुत गंदा impact डालेगा. So we need to practice this कि हम time पे उठें और time पे जाएं और time पे सारे काम करें. We need to be responsible, we need to practice honesty. अगर आपके ethics right हैं, अगर आप एक अच्छे इंसान हो, तो बहुत सारे लोग होते हैं जो इसीलिए अपनी तरक्की पाते रहते हैं या लॉयल्टी गेन कर लेते हैं अपने ओनर की, बिकॉज वो उनके एथिक्स बड़े राइट हैं. सो ये मैंने आपको एक 90% वाला मंत्र दे दिया है कि बाकी सारी चीजें 10% में आती हैं, बट दिस थिंग कम इन 90% कि आपके एथिक्स बड़े राइट हों कहीं पे काम करने के लिए. देन इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट कि आप एक पर्टिकुलर स्किल के माहिर हों, वो आप बन ही जाते हैं. सपोज आप बीटेक कंप्यूटर साइंस कर रहे हैं, मैकेनिकल कर रहे हैं, या आप एमबीए मार्केटिंग कर रहे हैं, फाइनेंस कर रहे हैं, एचआर कर रहे हैं, तो आप अपनी अपनी फील्ड के किसी हद तक माहिर बन रहे होते हो और आप बन जाते हो. बट अब जमाना जो है वो ऑलराउंडर का है, बिकॉज बहुत बार होता है यू नो थिंग्स चेंज वेरी फास्ट. आज चीजें बहुत तेजी से चेंज होती हैं एंड कंपनीज नीड अडेप्टेबल पीपल हु कैन बिकम जनरल मैनेजर्स. सो एक स्किल में माहिर होना तो जरूरी है, बट आप ऑलराउंडर होने भी बहुत जरूरी हैं. मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि जैसे सपोज आपने एमबीए इन मार्केटिंग किया है, तो आप मार्केटिंग के यू नो माहिर बन गए हैं. आपको मार्केटिंग का हर फील्ड का ओवरव्यू पता है कि मार्केटिंग में ऐसे होता है, राइट. बट हमें ऑलराउंडर बनना पड़ेगा मार्केटिंग के अराउंड ही. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ये क्लियर हो कि अगर मैं एमबीए इन मार्केटिंग हूँ, तो मेरा डिजिटल मार्केटिंग और परफेक्ट होना चाहिए, इन डेप्थ मेरी कंटेंट राइटिंग और परफेक्ट होनी चाहिए, मैं पंजाबी हिंदी इंग्लिश कैसे लिख लेता हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है.
एडवर्टीजमेंट क्या आप रन कर पा रहे हैं डिजिटली, आप वीडियो एडिटिंग सीख सकते हैं और डेप्थ में जैसे ग्राफिक डिजाइनर सीखता है, देन यू नो बहुत सारे ऐसे काम है विच इज रिलेटेड टू द मार्केटिंग. सो वी हैव टू बिकम एन ऑलराउंडर ऑफ दैट फील्ड. ताकि एग्जाम्पल कि अगर आप सपोज एक ग्राफिक डिजाइनर हैं और ग्राफिक डिजाइनिंग के पोस्टर्स का या वीडियोस का इतना कंपनी में काम नहीं है तो आप एक बर्डन लगेंगे कंपनी में. बट अगर आप वेब डेवलपमेंट कर लेते हैं या आपने कोई लैंग्वेज सीखनी शुरू की है या फिर आप शॉपिफाई पे ही ई कॉमर्स वेबसाइट्स बना सकते हैं, चाहे आप ग्राफिक डिजाइनिंग में काम करते थे पहले, तो कंपनी के लिए ईजी हो जाता है आपको अकोमोडेट करने के लिए. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप सोचें कि जो भी मैंने पढ़ाई की है दैट इज यू नो 50% और 50% मैं अपने और कौन से स्किल्स में काम करूं कि मैं एक ऑलराउंडर बन जाऊं, कि जब कंपनी को लगे कि हाँ इस फील्ड में काम नहीं है तो वो मुझे दूसरी जगह पे एडजस्ट कर सके. सो अगर आप यू विल हेड टुवर्ड्स जनरल मैनेजमेंट इट विल ऑलवेज बी गुड फॉर यू. और जब आप एक जॉब को ज्वाइन कर भी लेते हैं तो बहुत बार होता है कि कंपनी के बंदे को लगता है जब आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको लगता है कि मैं तो एचआर के लिए हायर किया गया था, मुझे एडमिन का भी काम दे दिया है, मुझे अकाउंट्स का भी काम दे दिया है, या मुझे ये यू नो अगर कॉलेज है तो एडमिशन प्रोसेस के लिए काम करने के लिए बोल दिया है. बट यू शुड बी वेरी ओपन टू डू एनी वर्क यू गेट अपॉर्चुनिटी इन, बिकॉज आजकल क्रॉस डिपार्टमेंट काम करने का ट्रेंड है. यू कैन नॉट स्टिक टू वन डिपार्टमेंट एंड आपको बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल और अडेप्टेबल बनना पड़ेगा. और ये बहुत ही यू नो डेप्थ रिसर्च वाले मेरे पॉइंट्स हैं कि एक्चुअल में जैसे मेरे अंडर 50 बंदे काम कर रहे हैं तो मुझे एक्चुअल में चाहिए क्या. सो द सेम थिंग आई एम शेयरिंग विद यू. नेक्स्ट द थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज यू शुड बी टेक सेवी. सो टेक्नोलॉजी हैज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इन टुडेज सिनेरियो और आगे जो भी आने वाला टाइम है. सो फोन हमारे पास है दैट इज ठीक है, बिल्कुल है, बट उसका सही यूटिलाइज करना बहुत ही जरूरी है. हम अपनी सेहत के रिस्क पे इतना ज्यादा फोन चलाते हैं, इतना ज्यादा लैपटॉप चला रहे हैं, बट वो आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल हो सकता है, बहुत ही यू नो प्लस एक पॉइंट हो सकता है अगर आप उसको राइटली यूज करें. सो ये सारी चीजें जो है आप अपने सीवी में भी लिख सकते हैं. यू नो दैट विल ऑलवेज हेल्प यू दैट यू आर ओपन टू वर्क इन अदर डिपार्टमेंट्स. आपके पास ये और स्किल्स हैं एमबीए मार्केटिंग के अलावा. सो यू कैन ऑलवेज राइट ऑल्सो दीज थिंग्स इन योर सीवी व्हेन यू मेक योर सीवी दैट यू आर अ पर्सन ऑफ वेरी हाई एथिक्स एंड वैल्यूज, राइट. सो ये आपको सारी चीजें काम आएंगी. थर्ड पॉइंट जो मैं कह रही थी कि टेक्स सेवी होना बहुत जरूरी है. सो हमें आप हमेशा सर्च करें कि प्रोडक्टिव एप्स कौन सी हैं टू एनहांस योर वर्क. व्हाट आर द प्रोडक्टिव एप्स एंड स्टार्ट यूजिंग देम, स्टार्ट प्रैक्टिसिंग देम. वो बहुत जरूरी है क्योंकि आजकल हर कंपनी में खास करके स्टार्टअप्स में जो यूथ के द्वारा स्टार्ट की गई हैं तो लॉट ऑफ पीपल यूज मैनी काइंड ऑफ यू नो एप्स और मैनी काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर टू रन देयर बिजनेस. सो हमें हमेशा इसके ऊपर अप टू डेट रहना है. अगर आप अपने सीवी में ये लिखेंगे कि आई एम फेमिलियर विद हाउ टू यूज गूगल ड्राइव, राइट, आई एम फेमिलियर विद हाउ टू यूज स्लैक. सो स्लैक इज द काइंड ऑफ इंटरनल मैसेंजर इन साइड द कंपनी, राइट. देन असाना इज द अनदर सॉफ्टवेयर. You can note down also or later if you, and you can hear my lecture. So these all softwares I use in my own company also, right? So you should know advanced Excel skills. Then softwares like Salesforce, softwares like QuickBooks. Agar aapka MBA in finance hai, MBA in finance hai, ya fir aapka koi accounting mein jaane ka man hai ya admin mein jaane ka man hai. So the recent softwares like QuickBooks आप सीख सकते हैं. Trello is used for the project management in companies today. You should know about Google Analytics. Then how to analyze social media channels. Photoshop आप use कर सीख सकते हैं जितनी आप सीख सकते हैं, right?
सॉफ्टवेयर लाइक एनी सॉफ्टवेयर रिलेटेड टू प्रेजेंटेशन स्किल्स. सो ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं विच यू कैन ऑल्सो राइट इन योर सीवी एंड देन यू कैन ऑल्सो नो अबाउट देम कि ये कैसे यूज होते हैं. सिर्फ नाम जानने से कुछ नहीं होता. जस्ट लाइक कि असाना की हम बात करें, इट्स अ डे टू डे मैनेजिंग सॉफ्टवेयर जिसमें हम रोज की टू डू लिस्ट डाल सकते हैं एंड देन वी कैन असाइन दोज टास्क टू आर टीम एंड यू नो सी द अपडेट्स कि इस पर्टिकुलर टास्क पे क्या हुआ. सो यू शुड ऑल्सो नो द यूसेज ऑफ देम एंड देन अगर आप इतनी चीजें ही, जैसे मैंने आपको अभी 10-12 सॉफ्टवेयर के नाम बता दिए, इतने ही आप अपने सीवी में लिख दें प्लस आप इनको एक बार देख लें, सो दे कुड बी वेरी हेल्पफुल. आपको काम करने में भी बहुत हेल्प होगी और इट विल लीव अ वेरी गुड इम्पैक्ट ऑन द एम्प्लॉयर ऑल्सो दैट यू आर यू नो फेमिलियर विद द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज इन कॉर्पोरेट्स टू मैनेज देमसेल्व्स. नेक्स्ट पॉइंट हम लेते हैं कि यू कैन ऑलवेज गो फॉर कोर्सेज एंड सर्टिफिकेशंस. बहुत ही इजीली आपके कुछ लेक्चर अटेंड करने से ही आपकी सर्टिफिकेशंस जो है ऐड होती जाती हैं. सो बहुत बार हमें लगता है, मुझे भी ऐसे लगता था कई बार कि सर्टिफिकेशंस की नहीं जरूरत, सर्टिफिकेशन के बिना भी मुझे बहुत कुछ आता है या मुझे आता ही है तो मुझे सर्टिफिकेशन की क्या जरूरत है. सो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि बहुत, चाहे मेरा फोटोशॉप वाला बंदे को 10 साल का एक्सपीरियंस हो, राइट, चाहे वो बहुत ही ज्यादा अच्छा हो, उसने चाहे इंटरनेशनल ब्रांड्स का काम किया हो, बट फिर भी ऐसे बहुत क्लाइंट होते हैं दोज हु ऑलवेज आस्क कि क्या आपके एम्प्लॉयज के पास ये सर्टिफिकेशन है, राइट. सो ऑलवेज गो विद द सर्टिफिकेशंस, वो चाहे गूगल सर्टिफिकेशंस हो, शॉपिफाई सर्टिफिकेशन हो, या कोर्सेरा से आप कोई कोर्स कर रहे हैं, यूडेमी से कोर्स कर रहे हैं. सो कीप एडिंग सर्टिफिकेशंस टू योर सीवी, दैट इज ऑलवेज हेल्पफुल. सो नेक्स्ट, देयर इज वेरी बिग स्कोप ऑफ एनालिटिक्स इन द फ्यूचर. Then marketing is a very wide field. Digital marketing ka bahut boom aayega. Already it's in very much trend. Content writing is another field. Video production is going to be the next thing in India. Bahut sare YouTube channels jo hain, uska trend jo hai aayega. So there are, so all things related to them you can go for such certifications. अब जैसे मैंने आपको कहा है कि आज जमाना नहीं है कि आपने एक फील्ड चुना और उसके रिलेटेड ही आपने सारा कुछ करना है. इट्स ऑलवेज हेल्पफुल फॉर यू कि आप चाहे क्रॉस फंक्शनल कुछ सर्टिफिकेशंस लें, इट विल ऑलवेज एड ऑन टू योर सी वी बिकॉज एक हायर करने वाले एम्प्लॉयर को भी लगेगा कि इसको ये भी आता है, बाय चांस ये इस डिपार्टमेंट में ना फिट बैठा तो मैं इससे ये काम करवा सकता हूँ. सो एम्प्लॉयर के लिए बहुत इजी हो गया. सो आजकल वो जमाना नहीं है कि जब आपको कोई पूछेगा कि आपने बीटेक मैकेनिकल किया है बट आपने एचआर में एमबीए क्यों किया है, राइट. सो ऐसी कोई बात नहीं है. नाउ यू कैन गो फॉर यू नो डिफरेंट फील्ड्स बिकॉज इससे एक छोटी सी मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ. सपोज आपने बीटेक, सपोज आपने कोई मेडिकल में डिग्री की है, राइट, फार्मेसी में डिग्री की है आपने, बट साथ में आपने क्या किया, एमबीए इन आईटी कर ली, राइट. सो देयर विल बी लॉट ऑफ क्लाइंट्स जिनको एमबीए इन आईटी बंदा चाहिए, ठीक है, जो प्रोजेक्ट मैनेजर हो उनका, जो कोडिंग अंडरस्टैंड करता हो या जो अंडरस्टैंड करता हो कि उनका कोई भी टेक्निकल प्रोडक्ट को, और उनको डोमेन नॉलेज भी चाहिए होगी जिसने फार्मासिस्ट किया, फार्मेसी में डिग्री की हो. सो राइट, सो इस तरह से आज क्योंकि हर डोमेन, हर फील्ड टेक्निकल हो रहा है, आईटी की उसमें जरूरत है, टेक्नोलॉजी की उसमें जरूरत है. सो देयर कुड ऑलवेज बी कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट फील्ड्स. नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटर्नशिप्स एंड वॉलंटियर वर्क इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स है, जब तक उनको ये नहीं लगता कि मुझे इस इंटर्नशिप में पैसे नहीं मिलेंगे तो उनको वर्थ नहीं लगता. और बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कहते हैं कि हमें ऐसे सर्टिफिकेट जो है मिल जाए घर पे बैठे बैठे. सो दिस शुड नॉट बी दिस सिनेरियो. आपको बहुत सारा यू नो पैशन होना चाहिए अंदर कि मैंने काम करना है. सो काम कभी भी आपका यू नो वेस्ट नहीं जाता. वेन एवर यू स्पेंड your time passionately on something, वो कहीं ना कहीं life में आपके काम आनी आनी है चीज.
चाहे आप आज कोई बुक पढ़ लो, चाहे आप किसी को मिल लो, चाहे आप कोई सॉफ्टवेयर लर्न कर लो, आप देखोगे कि 2-3 साल में कभी ना कभी उस चीज का आपको पता चलेगा कि हाँ तब मैंने किया था, आज मेरा ये काम हो रहा है, राइट? सो डोंट गो आफ्टर मनी इन दिस एज. अगर आपको वॉलंटियर वर्क मिलता है पेड हो चाहे ना हो, इंटर्नशिप्स मिलती हैं पेड हो चाहे ना हो, आप जरूर अपना टाइम जो है किसी डायरेक्शन में लगाएं. इससे आपको रियल लाइफ जो है वर्क कल्चर का पता चलता है, आपको पता चलता है कि कंपनी में कैसे काम होता है. इसकी मैं छोटी सी एग्जांपल देना चाहती हूँ कि व्हेन वी आर डूइंग अ फ्री इंटर्नशिप और वॉलंटियर वर्क इन सम ऑर्गेनाइजेशन, डोंट फॉरगेट कि आप उसका लाखों करोड़ों का कैंपस यूज कर रहे हैं, या उसकी एसेट्स यूज कर रहे हैं, या उसकी टीम यूज कर रहे हैं, उसकी नॉलेज यूज कर रहे हैं, उसका एक्सपीरियंस यूज कर रहे हैं. तो अगर वो आपको पे भी कर दे उसकी कोई वर्थ नहीं है, बिकॉज हम ऑलरेडी उसका एक बहुत ब्रांड वैल्यू को यूटिलाइज कर रहे हैं जस्ट टू ब्रश अप आवर स्किल्स. सो दिस शुड बी द थॉट प्रोसेस. आपका नेटवर्क बिल्ड होता है जब आप कहीं पे भी वॉलंटियर वर्क करते हैं या इंटर्नशिप्स करते हैं, तो आपके न्यू कनेक्शंस बनते हैं आपके. जैसे मैंने फर्स्ट में ही बोल दिया कि 90% इट मैटर्स कि आपके एथिक्स एंड वैल्यूज क्या हैं. उसके बाद जो नेक्स्ट थिंग मैटर करती है कि आपके रिलेशनशिप कैसे हैं, कितने लोग हैं आपके नेटवर्क में, और व्हाट इज द क्वालिटी ऑफ दोज पीपल. दैट इज ऑल्सो समथिंग विच एड्स टू योर सक्सेस. सो whenever you do internships or volunteer work before joining some job, to aapka wo hamesha hi aapka network jo hai usse better hota hai. I don't know ki aap kya kya kar rahe hain apne ghar pe is time, but main aapko ye batana chahti hu ki mere paas bahut sare aise bacche hain aur wo kai leave bhi kar chuke hain, kai hain bhi, ki jo apne apne gharon se internships kar rahe hain, aur mere paas aake bhi bahut bacche internships kar rahe hain thapad se lpu se, ki they are not wasting their time at all. So aise bacche bhi hain ki jinko 50,000 80,000 tak internship ke paise bhi mil rahe hain, but main aapko ye batana chahti hu ki wo 20 ghante kaam karte hain aur mere sath 1.5-2 saal se hain. So people work so hard कि उनको पैकेज की क्या फिक्र है, वो इंटर्नशिप में इतने पैसे कमा रहे, वो काम ही इतना अच्छा कर रहे. सो एज डजंट मैटर. हमने ये नहीं सोचना कि पहले हमारी डिग्री कंप्लीट होगी, हम एक एज पे जाएंगे फिर हम कर लेंगे. यहाँ पे मेरे पास ऐसे थापड़ के बच्चे हैं कि जो अपने फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर से मेरे साथ काम कर रहे हैं, एंड दे आर यू नो दे आर एट पार, दे आर एक्सीलेंट. सो अपने आप को कम नहीं समझना. आईएम के बच्चे हैं कई जिन्होंने वहां पे अपने अपने घर पे बैठ के यहाँ पे इंटर्नशिप कर रहे हैं हमारे साथ. सो पीपल आर नॉट वेस्टिंग देयर यू नो एनी टाइम, दे आर मेकिंग सो गुड टाइम शीट्स कि मैम 9 to 6 में हमने ये किया, या अगर उनकी क्लासेस हैं तो फिर हमने पूरे 8 hours ऐसे स्पेंड किए और हमने ये काम किया. सो पीपल आर वेरी सीरियस अबाउट इट. जब आपको लगे कि कोई क्राइसिस है, राइट, तो तब आप ज्यादा मेहनत करें और ज्यादा पॉजिटिव रहें, बिकॉज देर इज ऑलवेज एन अपॉर्चुनिटी एंड देर इज ऑलवेज यू नो समथिंग गुड इन फ्यूचर. सो हमें खुद की पॉजिटिविटी मेंटेन करने की बहुत जरूरत है. और जब हम इंटर्नशिप करते हैं, वॉलंटियर वर्क करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, वो हमारे CV को स्ट्रेंथन करता है. कोई भी एम्प्लॉयर नहीं है जो फ्रेशर रखना चाहता हूँ. मैं आपको ये भी कहना चाहती हूँ कि आज मार्केट में इतनी ज्यादा अवेलेबिलिटी है लोगों की जिनको जॉब चाहिए, कि एवरीबडी वॉन्ट्स कि कोई ऐसा बंदा ही रखे जिनको थोड़ा एक्सपीरियंस हो. सो अगर आप फ्री इंटर्नशिप्स या फिर कुछ पेड इंटर्नशिप्स या वॉलंटियर वर्क रेगुलर करते हैं, तो वो आपके CV को बहुत स्ट्रेंथ देता है. और आप उसमें जरूर मेंशन करिए, एंड हमेशा आप कंपनीज को या अपने लोकल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हमेशा वहां पे आप अप्लाई करें, अपने कनेक्शंस को रिक्वेस्ट करें कि मुझे इस कंपनी में इंटर्नशिप दिलवा दो, सो दैट आपका वो CV और स्ट्रेंथन हो जाए और आपका टाइम राइटली यूटिलाइज हो. एंड ऑल्सो मैं अपनी एग्जाम्पल देना चाहती हूँ कि माई फर्स्ट जॉब वॉज इन अ कंपनी जहां पे मैंने इंटर्नशिप की थी, एंड आई डिडंट सिट इन अ सिंगल प्लेसमेंट इन द यूनिवर्सिटी. मैंने कोई प्लेसमेंट कंपनी में इंटरव्यू नहीं दिया, और जिस कंपनी में मैं इंटर्नशिप कर रही थी वहीं पे मेरी जॉब लग गई थी. एंड आई वाज द फर्स्ट स्टूडेंट टू गेट प्लेस्ड इन माय बैच इन द यूनिवर्सिटी. और मेरी 5 मतलब कि
लास्ट सेमेस्टर की स्टार्टिंग में मेरी प्लेसमेंट हो गई थी, क्योंकि पहले दो महीने मैंने अच्छा काम किया और थर्ड मंथ में उन्होंने मेरी सैलरी जो है वो लगा दी थी कि अब मनदीप ने आई जाना, बिकॉज हमारा जो 5 year डिग्री थी BBMBA की उसका लास्ट सेमेस्टर में मेरी इंटर्नशिप ही थी लास्ट सेमेस्टर में. सो आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी ये खुल जाती है. और यहाँ पे अगर मैं अपनी कंपनी की बात करूँ, बहुत सारे बच्चे हैं जिनको प्री प्लेसमेंट ऑफर हम देते हैं, और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, खास करके IT कंपनीज जो हमारे जैसी कंपनीज हैं, कि जो इंटर्नशिप पे ही इसीलिए बच्चों को रखती है ताकि वो उनका कैलिबर चेक कर सके और उन्हीं में से किसी को हायर कर सके. सो इन माई कंपनी हम स्ट्रिक्टली मतलब इस तरह काम करते हैं कि हम डायरेक्ट हायरिंग कम करें. अगर हमने फ्रेशर रखना है, हम हमेशा पहले इंटर्नशिप पे बच्चे रखें, उनको अच्छा स्टाइपेंड दें, एंड देन उन्हीं में से हम प्री प्लेसमेंट ऑफर जो है उनको हम दें. सो इट हेल्प्स यू टू फाइंड अ गुड जॉब ऑल्सो अगर आप इंटर्नशिप्स में जो है वो जाते हैं. सो द नेक्स्ट थिंग इज आप you know how to be corporate ready. आप अपने जॉब का इंटरेस्ट जो है वो फाइनल करें. जैसे ही आप जाते हैं इंटर्नशिप्स के लिए या वॉलंटियर वर्क के लिए, आपको मौका मिलता है एक ऑर्गेनाइजेशन में एंटर होने का, एंड देन फ्रॉम देयर यू लर्न कि मेरे लिए क्या सही है. आपको आइडिया हो जाएगा कि मैं मार्केटिंग में अच्छा कर पा रहा हूँ, या मैं डिजिटल मार्केटिंग में कर पा रहा हूँ, या मैं ऑफलाइन मार्केटिंग में कर पा रहा हूँ अच्छा, या मैं लिखने में अच्छा हूँ, या मैं वीडियो में अच्छा हूँ. सो आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है जहाँ पे आप ये फाइनलाइज कर सकते हैं कि मुझे जॉब ढूंढनी किस सेक्टर में है या मैं किस में बेटर कर सकता हूँ. सो जब आप अपनी इंटर्नशिप पे या अपनी जो अगर आपको किसी कंपनी ने असाइनमेंट्स दी हैं या आपने कोई प्रोजेक्ट किया है, वहां से आप अपना इंटरेस्ट फाइंड आउट कर लेते हैं. Read similar kind of books. Books play a very important role. अब मैं टांगरा में बैठी हूँ, एक छोटे से गाँव में, right? Local मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ी हूँ. So never been to any you know college या कहीं पे कि पंजाब से बाहर कभी गई हूँ student life में. But how things changed my life, books has a very important role. सो हमें इंडिया में बुक्स पढ़ने की बहुत कम आदत है, बट मेरी लाइफ में बुक्स का भी बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है. मैं सिर्फ कहती नहीं हूँ, सो आई रीड ऑल्सो अ लॉट. सो आपको जैसा आंसर जिंदगी से चाहिए वैसी बुक अवेलेबल है मार्केट में. सो यू कैन ऑलवेज यू नो फाइंड योर आंसर इन बुक्स. आपको देखो किसी को पूछने की भी जरूरत नहीं है. सो डेवलप अ हैबिट ऑफ रीडिंग. और मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करना चाहती हूँ medium.com, MEDIUM. सो इट्स एन ऐप इन माई फोन जो सबसे ज्यादा मैं यूज करती हूँ. medium.com पे बहुत ही ज्यादा अच्छे आर्टिकल्स हैं, एंड आई एम 101% श्योर कि आपको वो बहुत ही अच्छा लगेगा. वेरी इजी टू रीड एंड यू कैन फाइंड एनी टॉपिक, और आप उसका सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं. सो इट्स अ काइंड ऑफ ऐप कि अगर आप पढ़ना शुरू करोगे तो आपको आदत पड़ जाएगी, क्योंकि छोटे छोटे आर्टिकल्स हैं वहां पे. इट्स अ वेरी गुड ऐप. देन आप सिमिलर आर्टिकल्स पढ़े जो भी आपको लगा कि आपने इंटर्नशिप करने के बाद ये इंटरेस्ट डेवलप किया है. सो आप सिमिलर बुक्स पढ़े, सिमिलर आर्टिकल्स पढ़े, और सिमिलर लोगों को सोशल मीडिया पे फॉलो करें. सपोज आपको HR में इंटरेस्ट आ गया है तो आप अच्छे HRs को फॉलो करें ट्विटर पे, लिंक्डइन में. अगर आपको मार्केटिंग में इंटरेस्ट आ गया है, समझो कि आप डिजिटल मार्केटिंग बहुत अच्छा कर रहे हो, तो आप टॉप डिजिटल मार्केटिंग कंपनीज को फॉलो करें. तो वैसे ही नॉलेज आपको आपकी बिल्डअप होने लग जाएगी. ट्विटर पे आप ऐसा कर सकते हैं, जस्ट जिसकी आपको नहीं जरूरत वो सारे कनेक्शन आप अनफॉलो करें. जो आपका इंटरेस्ट फील्ड है उन्हीं टाइप के कनेक्शन आप ट्विटर पे फॉलो करें, तो आप देखोगे कि आपकी फीड बड़ी हेल्दी हो जाएगी. And you will always keep gaining, you know, knowledge with time. और एक और चीज है जो आपको जॉब में हेल्प करेगा कि आप अलग अलग कंपनीज की यू नो जॉब descriptions, जॉब स्पेसिफिकेशन पढ़ सकते हैं कि अच्छा प्रोजेक्ट मैनेजर के अंडर कंपनी को क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कैसी इसकी roles and responsibilities होती हैं. सो अगर आपने इनडेप्थ रिसर्च किया है, एक तो डोमेन का, समझो कि आप किसी इंश्योरेंस कंपनी में जा रहे हैं तो आप इंश्योरेंस के बारे में पढ़ें. सेकेंड, इंश्योरेंस कंपनी में अगर सेल्स वाला बंदा है या प्रोजेक्ट मैनेजर है तो वो
कैसे रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज उसके होते हैं आपको इजिली इंटरनेट पे मिल जाएंगे. स्टडी देम वेरी थॉरली, वो आपको इंटरव्यूज में बहुत काम आएंगे कि आई कैन डू दिस ऑल्सो, आई कैन डू दिस ऑल्सो, एंड आप उसी के अराउंड अपनी नॉलेज जो है वो आप डेवलप करें. सो इसको हम कहते हैं कि हम बैक एंड रिसर्च करें हर चीज में, जो हमें पता ही है कि किसी ने पूछना है हमें या ऐसे क्वेश्चंस हो सकते हैं. सो हम खुद एम्प्लॉयर बन के अपने आप को बेटर करें. सो आई विल टेक अनदर 5 to 10 minutes, राइट? देन क्रिएट एन ऑसम रिज्यूमे. आप अपने रिज्यूमे पे बहुत मेहनत करें. सीवी रिज्यूमे, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आपका सीवी बन जाएगा, राइट? सो ऑल्सो आप उस पे देखें कि अच्छे अच्छे कॉलेजेस के बच्चों ने भी, IIMs में, या कॉलेज कोई अच्छा बुरा नहीं होता, इट्स ऑल अबाउट द स्टूडेंट, राइट? सो यू कैन फाइंड लॉट ऑफ सैंपल्स, और आप अपना बेस्ट सैंपल जो है वो आप रेडी करें. गेट इट रिव्यूड फ्रॉम योर टीचर, गेट इट रिव्यूड फ्रॉम पीपल की यार कैसा है कैसा है, जितनी इंप्रूवमेंट्स कर सकते हैं आप वन पेजर, कोशिश करें कि वन पेज पे ही आप उसको कंप्लीट करें, या मैक्सिमम टू पेजेस. तो उसमें आप एक डिजिटल कॉपी हमेशा अपने फोन में रखें कि कभी भी आपको जरूरत पड़ जाए, आपने अपने फ्रेंड्स को भेजनी है या किसी को ईमेल करनी है, तो आप उसी वक्त अपना सीवी जो है वो करें. सो आपने आज ये जरूर करना है कि रिमाइंडर रखना है कि मैंने एक हफ्ते बाद डिजिटल कॉपी अपनी रिज्यूमे की अपने फोन में डालनी है, बिकॉज इट इज ऑलवेज गोइंग टू हेल्प यू कि आपको कहीं भी लगे कि मैं इसको भेज सकता हूँ अपनी जॉब के लिए, तो यू कैन ऑलवेज सेंड देम. एंड ऑलवेज कीप हार्ड कॉपीज ऑफ योर रिज्यूमे विद यू. जब भी आपको लगे कि ये चीज मैं अपने सीवी में या रिज्यूमे में ऐड कर सकता हूँ, जैसे आपने कोई न्यू सर्टिफिकेशन किया या कुछ भी किया, तो वो आप वो भी ऐड करें. और हमेशा अपना अपडेटेड रिज्यूमे, अपनी हार्ड कॉपी प्लस अपने फोन में डिजिटली उसको जरूर रखें. देन प्रिपेयर वेरी अग्रेसिवली फॉर द इंटरव्यूज. आज हमारे पास कोई बहाना नहीं है, हमारे पास कॉलेज का बहाना नहीं है, टीचर का बहाना नहीं है, प्लेसमेंट का बहाना नहीं है. सो ये हम पे डिपेंड करता है. अगर हमने लाखों का, करोड़ों का कैंपस यूज करने के बाद, अपने पेरेंट्स की सारी उम्र की कमाई यूज करने के बाद, हमने एक जॉब खुद नहीं ढूंढी, सो दिस इज नॉट अ जस्टिस. सो अगर आपने अपनी कैपेबिलिटी चेक करनी है, तो सबसे पहले अपनी खुद की जॉब ढूंढ के अपनी कैपेबिलिटी चेक करें कि क्या मैं आज इतने काबिल हूं कि मैं एक जॉब ढूंढ सकूं अपने, वो भी अपनी खुद की, राइट? सो डोंट डिपेंड ऑन कॉलेज, उल्टा आप कॉलेज को हेल्प करें, अपने कोलीग्स को, अपने साथ वाले स्टूडेंट्स को हेल्प करें कि यार मैं अपनी भी नौकरी ढूंढूंगा और मैं दो जानों को अपने कॉलेज में और प्लेस करूंगा. बिकॉज ऑलरेडी हमें बहुत लगता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का थॉट प्रोसेस ऐसा है कि उनको लगता है कि हम 30,000 फीस दे रहे हैं और बहुत ज्यादा हमारी फीस है. बट आप ऐसा भी सोच सकते हैं, जैसा मैं सोचती थी अपनी स्टूडेंट लाइफ में, कि 30,000 की फीस दे के हम करोड़ों का कैंपस यूज कर रहे हैं, हजारों किताबें यूज कर रहे हैं कि जिनकी अमाउंट हम कभी कैलकुलेट भी नहीं कर सकते कि वो कितने की हैं, राइट? सो आपको साल में 1-2 लाख खर्च के आपको करोड़ों की चीजें मिल रही हैं. सो व्हाई वी कैन नॉट इम्प्रूव आवर सेल्फ. सो प्रिपेयर वेरी अग्रेसिवली फॉर योर इंटरव्यूज. बहुत सारे मटेरियल है इंटरनेट पे, बहुत सारे क्वेश्चन है. मैं भी जब पूरा समझो कि मैंने 1 लाख वाला एम्प्लॉय भी रखना है ना, तो मैं भी एक बार नेट पे सर्च मारती हूँ कि और कौन कौन से क्वेश्चंस मैं पूछ सकती हूँ. अगर मैं ये कर रही हूँ, तो आप देखो कि एक कितना सीरियस एम्प्लॉयर, कि जिसके पास लिमिटेड फंड्स हैं, 1-1 रुपए इतना कीमती है, वो इंटरनेट का सहारा ले रहा है. तो आप मतलब कि और जो कंपनीज होंगी, डेफिनेटली वो हमेशा सिमिलर क्वेश्चंस होंगे, एंड यू कैन ऑलवेज जॉट डाउन 50 क्वेश्चंस एंड प्रिपेयर गुड आंसर्स फॉर देम कि हाँ इस पे मैं क्या आंसर दूंगा. सो आपकी रेडीनेस वो बहुत जरूरी है, राइट? सो फाइनलाइज योर ड्रेस कोड, कि अगर आपको इंटरव्यू पे जाना पड़ जाए या फिर आपको ऑनलाइन इंटरव्यू देनी पड़ जाए, तो व्हाट विल बी योर ड्रेस कोड. तब आप सोचने ना बैठो कि मैं ये कर लूं, मैं ये पहन लूं या यहाँ जाऊं. सो कीप अ पर्टिकुलर सेट कि मैंने यही फॉर्मल वेयर मैंने रखना है अगर मैं जाऊं या मैं ऑनलाइन इंटरव्यू दूं. सो हम हमेशा रेडी होने चाहिए. कोई जरूरी नहीं कि जॉब खत्म, अपनी पढ़ाई खत्म होने के बाद ही हमने इंटरव्यू पे जाना है. हो सकता है कि अपॉर्चुनिटी आपको कल ही मिल जाए. सो मार्केट में ऐसा नहीं है कि जॉब्स नहीं है. मार्केट में पहले भी ऐसा ही था, कोविड से पहले भी, कि जॉब्स हैं, जॉब्स करने वाले नहीं है. और आज भी सेम सिनेरियो है,
कि जॉब्स हैं बट जो स्किल सेट मार्केट में चाहिए वैसे बच्चे जो हैं वो नहीं अवेलेबल, वैसा स्किल सेट जो है नहीं अवेलेबल. सो आज भी मार्केट का जो जो पोजीशन है वहां पे जिनके कैलिबर है उसके लिए बहुत सारी जॉब्स हैं. देन एनहांस योर कम्युनिकेशन, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. जिस मर्जी कॉलेज से आप पढ़ लें, जो मर्जी डिग्री कर लें, अगर हमारा कम्युनिकेशन स्ट्रांग नहीं है, जो कि मदर टंग में आपका कम्युनिकेशन बड़ा स्ट्रांग होना चाहिए. अगर आप पंजाबी में हिंदी में आपका है तो आप उसमें भी परफेक्ट होने चाहिए, और इंग्लिश में तो चाहिए ही चाहिए. सो इसका कोई भी दो राय नहीं है कि हमारी कम्युनिकेशन के बिना हमारा गुजारा हो जाएगा, बिकॉज दैट इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट और हमें कंटिन्यूअस उसको इम्प्रूव करना है, रिटन हो चाहे ओरल हो, जैसे मर्जी हो. देन जैसे आपको लगता है कि अब मैं आप लास्ट ईयर में हैं या आप कॉलेज में पोस्ट ग्रेजुएशन में हैं, सो जब आपका जॉब की तरफ ध्यान है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू स्ट्रेंथन योर सोशल मीडिया चैनल्स. क्योंकि आज के दिन में कोई भी जब हायर करता है, खास करके अच्छे पैकेज पे, दे विल डेफिनेटली रिव्यू व्हाट आर यू डूइंग ऑन योर सोशल मीडिया. सो उसमें ऐसा नहीं कि हम छुपा लेंगे, उल्टा हमने दिखाना है, हमने इस तरह का बनना है. सो लिंक्डइन इज वन प्लेटफॉर्म विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उस पर अच्छा लिखें और राइट पोस्ट डालें, करेक्ट आपकी पिक्चर हो, राइट डेटा उसमें हो. सो लिंक्डइन हैज टू बी वेरी वेरी स्ट्रांग, एवरीबडी शुड हैव देयर प्रोफाइल. और नेक्स्ट मैंने आपको जो मीडियम बताया है, मीडियम इज इन न्यू ट्रेंड, जहां पे आप अपने रिटन अपने आर्टिकल्स लिख सकते हैं, कुछ लिख के उसमें डाल सकते हैं. जब आप अपने सीवी में लिखोगे कि आई एम अवेलेबल ऑन लिंक्डइन, आई एम अवेलेबल ऑन मीडियम, इवन आप लिख भी सकते हैं कि हाउ मेनी पीपल आर फॉलोइंग यू देयर. सो इट इज अ वेरी वेरी इन अ गुड इम्पैक्ट इट विल लीव. देन ट्विटर इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, एटलीस्ट यू कैन ट्वीट 5 times इन अ डे कि रिसेंट हैपनिंग्स क्या है. आप इतने एक्टिव नजर आएंगे तो एवरीबडी वुड लव टू हायर यू कि इसको पता है कि लेटेस्ट क्या चलता है, ही इज अवेयर, राइट. सो वी नीड टू शो आर सीरियसनेस एटलीस्ट ऑन दीज 3 platforms, लिंक्डइन, मीडियम एंड ट्विटर. देन अगर आपको किसी चीज का शौक है या आपको ये ऐसी वीडियोज बनाते हैं, यू कैन एक्टिव योर यूट्यूब ऑल्सो, you can active your Facebook also. So that is your choice. And last, what I want to say is believe in yourself that there is always an opportunity available and have confidence in you. Jitna aap confidence apne aap mein rakh sakte hain. So main unme se hoon ki jiske paas kuch bhi na ho to confidence pura hota hai 100 out of 100. So इस तरह का हमने बनना है कि हम जो सोच सकते हैं वो हम कर सकते हैं. सो इट्स वेरी मच पॉसिबल. जब सारे कह रहे हो कि नहीं हो सकता, आप ऐसे बने कि हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, राइट. सो जब आपके पास सपोज फंड्स नहीं है या आपके पास राइट गाइड नहीं है, आपकी मेहनत को ही देख देख के इतने लोग आपके साथ जुड़ जाते हैं कि वो आपको सक्सेसफुल बना देते हैं. एंड आई वुड लव टू guide anybody. So anytime I'm available. My email ID is mandeep@mandeepkaursidhu.com. So anytime you can get in touch. Thank you so much. Thank you so much, Mandeep. It was indeed a great pleasure to listen to you, your valuable insights. I think we have around 5 minutes, so if we can take 2-3 questions, like many of the students have asked many of the questions in the Q&A box. So I'll just read 1 or 2 questions. There is a question from Harjeet Singh. Ma'am, have you faced any failure or disappointment in your career, for instance in starting your business or in any aim that you want to fulfill? Yes, I have faced lots and lots of failures, but yes, I have turned all my failures into a big success all the time. But yes, I have been always a very lean, mean organization. So, जब आप lean, mean होते हैं, तो lean, mean का मतलब है कि आप fixed assets पे बहुत ज़्यादा spend नहीं कर देते, आप buildings पे बहुत spend नहीं कर देते, decorations पे बहुत ज़्यादा spend नहीं कर देते, luxuries पे बड़ा spend नहीं करते. So it happens lot of time. अभी जैसे कोरोना COVID-19 था, so उसमें मेरे साथ उल्टा हो गया कि पहले मैं बिना कोविड के बहुत बार गिरी हूँ, but कोविड के टाइम पे माई बिजनेस वॉज ऑलमोस्ट स्टेबल, राइट. एंड आई डिडंट फायर अ सिंगल एम्प्लॉई
एंड जो उनको हाइक प्रॉमिस किया गया था 30% तक 10 एम्प्लॉयज को एटलीस्ट, तो वो भी मैंने उनको दिया, राइट. सो कई बार नेगेटिव भी होता है, कई बार पॉजिटिव. सो मेनी टाइम इट हैपेंस कि आप एक बहुत ही अच्छे पेस पे चल रहे हैं, बट सडनली आपका एक, सपोज मेरा $10,000 वाला प्रोजेक्ट जो है वो खत्म होने पे आ रहा है, तो आ गया ना आपका डाउनफॉल, एकदम आपकी कंपनी में 7-8 lakh माइनस हो गया. सो इट हैपेंस. एंड आई हैड अ मेजर ट्रांजिशन जब मैंने ऑलमोस्ट 2.5 साल मैंने मोहाली में काम किया था, when I got married in 2013-14-15, and then I shifted to my own village. So usme kya hua tha ki almost just one employee left and sare employees ne jo hai wo koi bhi mujhe yahan pe join nahi kiya tha. So it was a major setback for me ki I had around 21 employees at that time and out of them just one joined me here. But again I restarted from scratch, again I built my team. और बहुत बार ऐसा हुआ कि इन अ वेरी फर्स्ट ईयर आई डिड 1 crore ऑफ सेल्स एंड इन द नेक्स्ट ईयर आई कुडंट डू इवन 50 lakh. सो राइट, सो इट ऑलवेज हैपेंस. बट जो आपका बिजनेस माइंड है, जो एक एंटरप्रेन्योर होता है, वो ऑलवेज इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड होता है. उसको पता होता है कि मैंने 0 होना है और फिर अपनी क्रिएटिविटी से मैंने ऊपर आना है. एंड मैम, देयर इज वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम Maninder, like, is there any importance of marks in getting a good job? No, there is no importance of marks. I don't think so. मेरे तो marks बड़े अच्छे थे. मेरे last message में 10 out of 10 CGPA थी. मेरे दोस्त message में ऐसे हैं. But it's like कि for जो new startups हैं, so वही बात है ना कि अगर आपके marks पूरे होंगे, but आपको बाकी चीजों का पता ही नहीं है, आप all-rounder नहीं हो, आप tech savvy नहीं हो, आप social एक्टिव नहीं हो, आपको पता नहीं है दीन दुनिया में क्या हो रहा है, सो इट्स ओके कि आपके थोड़े से कम भी मार्क्स हो जाएं, बट यू शुड बी एन ऑलराउंडर एंड वेरी इंटेलिजेंट एंड शुड बी क्रिएटिव, और आपको क्रॉस फंक्शनल बहुत सारी चीजों का जो है वो पता होना चाहिए. आज की डेट में जो बहुत, मतलब मार्क्स डजंट मैटर, बिकॉज काफी स्ट्रिक्ट इंटरव्यूज अब होती हैं, कट ऑफ होता है, कई बार लगता है कि 60% से 70% से ऊपर हो, बट ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप टॉपर हैं तो आपको ज्यादा पैकेज मिल जाएगा या स्पेशल लेवरेज है, बिकॉज जॉब में अब तो वैसे वर्क फ्रॉम होम कल्चर भी बहुत आ गया, सो मैनी थिंग्स मैटर. सो जस्ट वर्क वेरी हार्ड ऑन इम्प्रूविंग योर पर्सनैलिटी एज अ होल. So thank you very much, Mandeep. I think you have explained all the things in very detail. And I must tell you that we have around 30-40 students who are already doing good life projects. And yesterday only Times of India has selected another 40 students. I have not even disclosed these names of the students till now. And they will be doing the 1 month live project with Times of India. And yesterday only we had a 2 days webinar on LinkedIn, like how to use LinkedIn for your professional growth. Great. So thank you very much for spending time with our students and guiding them for preparation of corporates. And I must say, I feel so proud every time I see you anywhere on the social media. Like, it's the same sort of feeling like the scenes from MS Dhoni, where whenever Dhoni performs, his coaches and mentors were they can relate. I can relate to that particular feeling now. So thank you, Mandeep, and I look forward for such more knowledgeable sessions from you. Thank you. Okay. Thank you so much. Thank you, ma'am, and all other staff. Thank you. So now I request all the students to go to their regular classes, and new students can log in with their previous Zoom IDs. Like for MBA, you are already aware the ID is same. So every day I have dictated that ID. You can note it down. For MBA, it is 9590647-5219. For BBA BCom, it is 812-5971-2862. And for all other courses, it is 835-8331-0638. You can have a 15 minutes break now, and you can log on to your Zoom IDs at 12:15. So thank you very much for joining today.